सागर में पतित प्राणियों को नौका समपद जिनके, ऐसे प्रभु के चरण कमल में बारंबार नमन करके। जिनकी स्तुति कर न सके वह सुर गुरु विशाल धीधारी, धूमकेतु सममान कमठ का नाश किया संकट हारी। उन गरिमा के सागर प्रभु की स्तुति को मैं करता हूँ, पार्श्व प्रभु के पद पंकज को हृदय कमल में रखता हूँ। तब अनंत गुण गण महिमा की गणधर था न पा सकते, आत्म रूप अनविज्ञ प्रभु हम कैसे तब गुण गा सकते। उल्लू का वह बच्चा भी क्या रवि का वर्णन कर सकता, वंश ही जिसका सूर्योदय में सदा सदा अंधा रहता। जिन दर्शन से मोह क्षयी जिन महिमा अनुभव कर सकता, क्षायक सम्यक दृष्टि भी जिन वर के गुण नहीं गिन सकता। प्रलय काल में सागर जल से पूर्ण रिक्त भी हो जाए, अगणित प्रकट रहते राशि को कोई कभी ना गिन पाए। महामूढ़ जड़ बुद्धि हूँ प्रभु फिर भी स्तुति करता हूँ, तुम असंख्य गुण खान हो जिनवर भक्ति भाव से झुकता हूँ। बालक भी निज बुद्धि द्वारा अपने दो कर फैला कर, सागर का वर्णन करता है। इतना बड़ा है रत्नाकर, समव शरण में योगी जन भी नित जिनवर स्तुति करते, पूर्ण गुणों को गा न सके वे अब हम कैसे गा सकते। बिना विचारे पक्षी गण ज्यों निज भाषा में बात करें, क्यों भक्ति से प्रेरित हो हम नित जिनवर गुणगान करें। अचिंत्य महिमावान प्रभु की स्तुति पूजा दूर रहे, नाम मात्र भी जो नित जपता भव भी भव भूल लहे। ग्रीष्म ताप से तपे पथिक को कमल सरोवर का शीतल, पवन झकोरा प्रसन्न करता मानो प्राप्त हुआ सरजल। पुण्यवान जिन भक्त हृदय में कर्म जयी जिन वास करे, भीम काय कर्मों के बंधन शीघ्र शिथिल वह दास करे। महाभयंकर सर्प सदा ज्यों जकड़े रहते तरु चंदन, वन मयूर आने से उसके शीघ्र शिथिल होते बंधन। हे प्रभु श्रद्धा भक्ति से जो निश दिन तब दर्शन करता, महाभयंकर सहस उपद्रव वह मानव तक्षण हरता। तेजस्वी बलवान ग्वाल को देख चोर भग जाते हैं, सभी चुराए पशुओं को वे शीघ्र मुक्त कर जाते हैं। भव्य जनों को भव दधि तरने प्रभु कैसे तारण करता, भक्त हृदय में तुम्हें सजा कर हे प्रभु भव सागर तरता। वायु भरी ज्यों मसक सिंधु में ऊपर ऊपर तैर रही, उसका कारण निश्चय से ही अंतर बहती पवन रही। हरिहरादि सब देव जगत के काम देव से पतित हुए, जग विजयी रतिपति को क्षण में जीत जिनेश्वर अजित हुए। साधारण प्रज्वलित अग्नि को जल से बुझा दिया जाता, प्रचंड बड़वानल के द्वारा जल्दी सोख लिया जाता। अति गौरव से युक्त जिनेश्वर तुमको हृदय बसा करके, विस्मय है भवि पार पहुँचता भव सागर के। लोकोत्तर जिन राज जगत में अचिंत्य महिमा के धारी, भव भव में जिन धर्म को पाकर भक्ति करूं हे त्रिपुरारी। परम हंस हे परम पिता जब क्रोध आपने जीत लिया, कर्म तस्करों को फिर कैसे प्रभु आपने नाश किया। ज्यों
शीतल हिमकण के द्वारा हरे भरे तरुवन जलते, अचिंत्य महिमा साम्य भाव की से कर्म सदा नशते। हृदय कमल के मध्य भाग में योगी जन तब ध्यान करे, परमात्मा अंतस में पाकर ज्ञानी परमानंद वरे। जग में पावन कमल बीज जो कमल कर्णिका में मिलता, हृदय कर्णिका के अंतस में सम्यक आत्म कमल खिलता। परम ध्येय ध्याता जिन जग में जो भवि जन तब ध्यान करे, वह ध्याता नश्वर तन तज कर परमात्म पद प्राप्त करे। तीव्र अग्नि संयोगों द्वारा कनक उपल जब दहक उठे, उपल भाव को तज करके वह स्वर्ण धातु बन चमक उठे। जिस तन में भवि जन के द्वारा प्रभु तुम ध्याए जाते हो, विस्मय है नश्वर शरीर को उससे नाश कराते हो। अथवा यह स्वभाव है जग का वीतराग जो भाव धरे, राग द्वेष से रहित महात्मा तन द्वेषों को शांत करे। जिन शरणागत बुद्धिमान जो तब समान निज ध्यान करे, जिन गुण संपत्ति पाकर वह सम महिमावान बने। यह अमृत है दृढ़ निश्चय कर, जो जल का रस पान करे, मंत्रित जल से विष निर्विष हो। स्वास्थ्य लाभ वरदान वरे। विश्व पूज्य है ज्ञान ज्योति जिन पर मत वाले भी तुमको, हरिहरादि समदेव मान कर झुकते हैं तब पद रज को। कांच पीलिया रोगी जन ज्यों श्वेत शंख पीला देखे, मिथ्यात्वी की दृष्टि आपकी वीतरागता ना लेके। जिस तरुतल में प्रभुवर तुमको केवल ज्ञान प्रकट होता, मानव की हम बात क्या कहें, तरु भी अशोक होता। सूर्योदय से वृक्षादि संग जीव लोक विकसित होते, समव शरण में दिव्य वचन से लोक पुलकित होते। अतिशय महिमा प्रभु आपकी देव पुष्प वृष्टि करते, ऊर्ध्वमुखी सुंदर सुमनों से पृथ्वी तल सुरभित करते। हे जिन तव समीप सुमनों के बंधन अधोगति पाते, खिले हुए शुभ पुण्य कोश से सुप्रमुदित हो जाते। सागर सम गंभीर हृदय से वागीश्वरी जो प्रकट हुई, सकल विश्व विद्वानों द्वारा वाणी अमृत कही गई। भव्य जीव उसको पी करके श्रेष्ठ सुखों को पाता है, परमानंद प्राप्त करके वह अजर अमर हो जाता है। कुंद पुष्प सम धवल मनोहर चमर ढुराते अमर रहे, जिन चरणों में नीचे झुक कर ऊपर उठते चमर कहे। 64 चमरों के अधिपति प्रभु को जो झुक कर नमन करे, निश्चय से वह शुद्ध भाव करे। स्वर्ग मोक्ष को गमन करे। श्याम वर्ण गंभीर दिव्य ध्वनि महिमा मंडित है जगदीश, निर्मल स्वर्ण सिंहासन राजित पुलकित भव्य झुकाते शीश। भवि मयूर प्रमुदित हो झूमे, देख आपका रूप विमल, मानो मेरु शिखर के ऊपर गर्जन करता मेघ सजल। महातेज तब भामंडल का सर्व कांतियों को जीते, श्याम प्रभा से अशोक तरु के पत्ते भी पड़ते फीके। राग द्वेष से रहित जिनेश्वर तव समीपता के द्वारा, कौन पुरुष वैराग्य न धारे, भवसागर लागे खारा। गहन शब्द करती सुरंदु दुभि दिग्मंडल को व्याप्त करे, जय जयकार प्रभु की करके भव्य जनों को बुला रहे। अहो भव्य
सर्वस्य त्याग कर जिन चरणों का ध्यान करो, मोक्षपुरी ले जाने वाले तीर्थंकर की शरण गहो। तन द्युति ज्ञान ज्योति के द्वारा तीन लोक उद्योत किया, तब मानो रवि शशि की महिमा प्रभु तुमने जीत लिया। छत्र त्रय का भेष धार कर शशि तब सेवा में आया, तारागण को मुक्ताओं का रूप बना करके लाया। हे प्रभु समव शरण भूमि में जहाँ आप राजित होते, स्वर्ण रजत मणियों से निर्मित कोटत्रय शोभित होते। कीर्ति प्रताप कांति का उज्ज्वल मानो पुंज सुशोभित है, भुवन त्रय तव गुण समूह से महिमा मंडित सुरभित है। इंद्र आपको नमन करे तब दिव्य पुष्प की मालाएं, रत्नों के मुकुटों को तज कर पंकज में आ जाए। ज्ञानी जन या पुष्प मनोहर अन्य कहीं पर ना रमते, वीतराग सर्वज्ञ प्रभु तब शरण शरण में ही रहते। परम विरागी हित उपदेशी भव सागर से विमुख रहे, अपने पीछे लगे भक्त के तारण करता प्रमुख रहे। कुंभ सदृश आचरण आपका वह भी विस्मयकारी है, कर्म विपाक रहित हो फिर भी दर्शन भव दुखहारी है। तीन लोक के स्वामी होकर भी दरिद्र हो जन पालक, अक्षर अविनाशी हो जिन भर निराकार लिपि ज्ञायक। अज्ञानी है प्रभु आप में शाश्वत केवल ज्ञान विमल, जिसमें झलके तीन लोक के अर्थों की पर्याय सकल। महाभयानक दुष्ट कमठ ने क्रोधित हो उपसर्ग किया, आंधी तूफानों के द्वारा नभ को रज से व्याप्त किया। उससे तो हे प्रभु आपकी छाया भी ना नष्ट हुई, अज्ञानी मूर्ख की आत्मा बंध से जकड़ गई। महाभयंकर मेघ गरजते बिजली कड़क रही नभ में, मूसल जैसे मोटी जल की धारा बरसे तपवन में। अथाह जल सागर वर्षा कर शठ तुमको न डिगा पाया, असे घावों के सम दुखदाई बंध करके हारा। मुड़े हुए विकृत आकृति के नर कपाल माला धारी, मुख से भीषण अग्नि निकलती भूत प्रेत तब प्रतिभागे। उपसर्गों से आत्म ध्यान में प्रभु नया उत्कर्ष हुआ, घाति नाश के वल्य प्रकाशा महादुखी वह असुर हुआ। धन्य धन्य वे भव्य जीव है प्रतिदिन त्रिसंध्याओं में, अन्य सभी कामों को तज कर भक्ति करे तब चरणों में। रोमांचित गद गद पुलकित तन विशुद्ध भावों के द्वारा, विधि पूर्वक स्तुति जो करता उसको प्रभु तुमने तारा। हे प्रभु मैंने भव सागर में कभी नहीं तब नाम सुना, जिन वाणी निर्ग्रंथ गुरु के उपदेशों को नहीं गुना। इसीलिए मुझको पद पद पर दुख संकट भरपूर रहे, नाम मंत्र सुनने वाले से विपदा नागिन दूर रहे। पूर्व जन्म में मैंने भगवन कभी न पद पंकज पूजे, इच्छित फल देने में सक्षम जग में अन्य न पद दूजे। भव सागर में भटक रहा मैं, दर दर की ठोकर खाता, हृदय विदारक तिरस्कार का घर बनकर जीवन जाता। प्रभुवर मोह तिमिर से आवृत सदा रहे नैना मेरे, पूर्व जन्म में एक बार भी कर न सका दर्शन तेरे।
इससे ही कर मोदय से अब मरमाहत दुख भोग रहा। जिन दर्शन करता को जग में कोई रोग न शोक रहा। हे जग बंधु पूर्व में मैंने तब पूजा दर्शन भी किए। धन सुख लोक प्रतिष्ठा हेतु नाम मंत्र के जाप किए। किंतु सम्यक भक्ति भाव से मन में धारण नहीं किया। दुख पात्रता काहे तुम भाव शून्य निष्फल क्रिया। दुखियों पर वात्सल्य स्वभावी शरणागत के प्रतिपालक परम दया के पावन भूमि परम अक्ष विजयी साधक। हे महेश मैं भक्ति भाव से नम्र प्रार्थना करता हूँ। शीघ्र दुखांकुर नाशो मेरे विषय वासना तजता हूँ। जग को पावन करने वाले श्रेष्ठ पदार्थों के भंडार अतिशय तेज पराक्रम जिनका किया कर्म हरि का संहार। तव पद पंकज को पाकर मैं सेवा भक्ति रहते रोता। निष्फल मानुष जन्म गवाता। दुखमयी जीवन जीता। देवेंद्रों से वंदनीय जिन सर्व पदार्थों की ज्ञाता भव सागर के तारण करता त्रिभुवन स्वामी हे त्राता। आज तड़पते हुए भक्त पर दया सरोवर दया करो। मुझे भयंकर दुख सागर से शीघ्र बचाओ पूत करो। हे शरणागत के प्रतिपालक एक शरण तुम ही मेरे। तब पद पंकज की भक्ति से यदि शुभ फल कुछ हो मेरे। हे जिनवर तव सेवा का फल आज आपसे मांग रहा। जन्म जन्म तक मेरे स्वामी तुम ही रहो यही चाह रहा। मन आनंदित तन रोमांचित गदगद वाणी के द्वारा कर मुकुलित कर शीश झुका कर नयन बहे अश्रुधारा। जिन प्रतिमा पर दृष्टि लगाकर जो विधि से स्तुति रचता। स्वर्ग लोक के सुख क्या कहना। भविष्य रमणी वरता। भव के नयन कमल को प्रभुवर शशि कर सम विकसित करते। निश दिन श्रद्धा भक्ति भाव से जो भवि जन स्तुति करते। दिव्य स्वर्ग संपत्ति इंद्र पद पाकर सुख उपभोग करें। तह से चय कर कर्म नाश कर शीघ्र अचल पद प्राप्त करें।